हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करने वाले आप कैसे साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो ओप्पो मोबाइल फ़ोन में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको इसमें सेटिंग में ही जाना पड़ेंगे, ठीक है। अच्छा, मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ कि आपको साउंड चेक करने के लिए क्या है कि कभी कभी हाई हो जाते, कभी कभी डाउन हो जाते खुद ब खुद, या कभी कभी तो साउंड ही नहीं आती। ये प्रॉब्लम है ना। तो आपको इसके लिए क्या करना पड़ेंगे, आपको बस सेटिंग में जाने से पहले आपको यहाँ पर ब्लूटूथ ऑफ करना पड़ेंगे, ठीक है। अगर आपने ब्लूटूथ ऑन कर दिया और कहीं डिवाइस कनेक्ट हो गई तो इसलिए आपको ब्लूटूथ तो ऑफ ही करने, ठीक है। ये करने से पहले उसके बाद यहाँ आपको जाने सॉफ्टवेयर अपडेट सर्च करने सर्च बार में, ठीक है। यहाँ आपको सॉफ्टवेयर अपडेट सर्च करने, सॉफ्टवेयर अपडेट सर्च करने के बाद सॉफ्टवेयर अपडेट आपको सबसे पहले तो सॉफ्टवेयर अपडेट करना है। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद फिर भी नहीं हो रहे तो आपको क्या करना है, आपको मैं दूसरी तरीका बता देती हूँ, ठीक है। हो जाएंगे सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद, फिर भी नहीं हुआ तो मैं दूसरी स्टेप बता रही, ठीक है। तो आपको यहाँ पर आना है एडिशनल सेटिंग में आने के बाद स्क्रॉल करके आ जाना बैकअप एंड रीसेट में। फिर उसके बाद यहाँ इरेज ऑल डेटा में क्लिक कर देना। तो ये करने से पहले आपको खुद का फ़ोटोज़ वीडियोज़ बैकअप करके रखना पड़ेंगे ड्राइव पे या फिर दूसरे मोबाइल फ़ोन पे, ठीक है। जो व्हाट्सएप में डॉक्यूमेंट हो, फाइल हो, ये सब आपको बैकअप करके रखना पड़ेंगे ताकि वो डिलीट ना हो, ठीक है। इसीलिए आपको इरेज ऑल डेटा में करने से पहले सब कुछ बैकअप करना पड़ेंगे, उसके बाद ही इरेज ऑल डेटा में क्लिक कर देना। उसके बाद तो परफेक्टली सॉल्व हो जाएंगे आपकी साउंड प्रॉब्लम। अगर फिर भी नहीं हो रही है तो आपको क्या करना है, आपको लोकल शॉप में जाना है और फिर वहाँ फिक्स करवाना पड़ेंगे, नहीं तो आपको सर्विस सेंटर जाना पड़ेंगे, ठीक है। और वहाँ बताना पड़ेंगे मेरी मोबाइल फ़ोन में साउंड ख़राब हो रही है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।